वेलकम बैक टू माई चैनल। आज है जुम्मा, तो आप सबको मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक। एंड नाउ अब मैं ब्रेकफास्ट करने लगी हूँ। तो ये मेरे पास कीमे वाली टिक्की है जो मैं खाने लगी हूँ, जो कि थोड़ी जल गई है, मेरी बहन ने जलाती है। और ये चाय नीचे बन रही है। ओवरऑल अभी बजे हैं 2 और बस अभी नाश्ता करते हैं और उसके बाद आप तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कमेंट शेयर and stay tuned with me. Now अब अलीरा बना रही है मेरे लिए आलू की बिरयानी। अलीरा बनाई मेरे लिए आलू की बिरयानी, तो stay tuned with me. Now I am अब मैं बनाने लगी हूँ यहाँ पे मैंगो शेक। यहाँ से मैंगो निकालते हैं, झुक झुक कर मैंगो निकालते हुए 2 मैंगो ले ली हमने। बस 2 मैंगो का हम बनाएंगे मैंगो शेक। इस आइस मच इन दोनों का हम बनाएंगे मैंगो शेक। अब यहाँ बना रही है फाइका अपने लिए गोल रोटी, जो कि गोल नहीं रहेगी। नियतें खराब है, नियतें। पीछे चाहिए तुम शेक बना लो, शेक बनाओ। यहाँ बन ये सालन जानने वाला शोन लगी है, शोन डाल। ये हाँ गोभी आलू है ये। आप देख गोभी आलू बेचारी शायद खुल गई, पता नहीं क्या हुआ है। अच्छी लग रही है, क्या हो गया? और ये गोल रोटी बनाने की नाकामयाब कोशिश। एंड दिस इज आलू बिरयानी। क्या नाम दी गोभी भुजिया। नाउ लेट्स मेक मैंगो शेक। ये वाह रोटी चिकन है, इसी और इसे खूबसूरत रोटी बन गई हमारी। किचन में मुझे लगता है 2 लाइटें लगवानी पड़ेंगी वीडियो क्वालिटी के लिए। लाइटें चाहिए यहाँ। मेरे भी आई, हाँ कोई भी ले आई, अपना ही ले आई। मैं को तो पोसियों का मांग इसके लिए वो डस्टिंग वाला कपड़ा नहीं वो लिया। यहाँ देखिए मैंगो छील रही हूँ, एक नहाई थी बेकार प्लस है। नहीं आप कौन सी माहौल पर ही लगी हैं। ना रोटी दिखा दे बस लोगों को। क्या रोटी मैंने कभी देखी नहीं ये है। गोल है, आप बताइएगा कमेंट में। ये ले। दैट्स इट। नाउ अब शेक डालने की बारी आ चुकी है। ये लीज़ा का शेक, ये डैड का। जस्ट टेस्ट दिस। फाइन। मैं अपने थोड़ा सा मैंगो मज़ीद ऐड करके आपके साथ शेयर करता हूँ। एंजॉय दिस यमी मैंगो शेक। हाँ ये अपलोडिंग। मैंने ना पीना वो थोड़ा पीना। दिस इज गन्ने का जूस, शुगर कैन। वाह वहाँ से पागल होके ना वहाँ से नीचे होना था कितने पागल हो क्या। ना अब हम आ चुके हैं स्क्वायर मॉल। प्लीज़ चले। वहाँ थी ना, वो नीचे था। सही कहा मैं, नीचे था वो। पक्का ये ना कम जाकर ऊपर आ गए हो। कोई बात नहीं, चलो वो दिखता भी लग रहा है। हाँ देखा नीचे है। माशाल्लाह ज़मीन ने बहुत अच्छी मेहंदी लगाई है, अच्छे से मेरे दर्शकों को दिखाई दे रहा है। आप दिखाइए प्लीज़ शो योर। ये भी ज़मीन ने लगाई है, जिसने लगवानी है ना वो मुझसे रब्ता करे, मैं लगाऊंगी। चलो मीनो अगला। नाउ अब हम यहाँ खेल रहे हैं लूडो, जिसमें गाजिया हार रही है, नीली वाली गाजिया है, और मीनो मैच जीते हैं।
और लीजा भी हार रही है। वो देखें, वो वहाँ पे आराम कर रही है, आराम कर रही, आराम। नाउ अब यहाँ हो चुके बारिश विद लॉट ऑफ थंडरस्टॉर्म्स। अच्छा कर कैसे बारिश हो चुकी है, ऊपर का हुआ है बारिश स्टार्ट। जैसे कि आप देख रहे हैं बाहर हो रही है बारिश एंड शहजादा मेरे साथ है। क्या मैं इग्नोर, ये इसका मसला है। शहजादा बीमार है, वो बीमार, ओह नो नो नो, शहजादा इंजॉइंग। और लीजा ने यहाँ बनाई है कोल्ड कॉफ़ी जो बस अच्छी लग रही है। दैट्स इट फॉर एंड हैवी रेनफॉल देयर। And this is my Prince Charming. Choo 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 choo. now अब यहाँ पे हो रहा है चिकन फ्राई हो रहा है। तो इसमें डालेंगे अदरक लहसुन पाउडर। नाउ अब ये रेडी हो चुका है। टुडे आई शेयर क्या बोलूं, टुडे आई शेयर a Sunday routine with my चुचू show your face। सो टाइम हो रहा है तकरीबन 2 बजने में भी है टाइम। तो अभी मैं किचन में ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। तो तरह से बर्तन 20 मिनट में जल्दी क्विकली हम अपने लाएंगे टी। मोहब्बत में ही हो, चल तुम्हें नजर नहीं आ, टी पियेंगे। नाउ शाम के टाइम 7 o'clock। अब बना रहे हैं कुछ उबले वाले लिए हमने, और अब इसे मैश करेंगे। हम पोटैटो स्प्रेड बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसको मैश करके मिलते हैं। यहाँ आलू के हमारे मैश। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, नहीं डालेंगे, हम डालेंगे जीरा पाउडर। और डाल देते हैं नमक, तो कोरिएंडर पाउडर और डालेंगे लगा लेंगे चमचा और फिर डालेंगे मैश।
Now make mango smoothie. So here you add. हाँ मैंने खाना चावल वाली. तो यहाँ बना रही मैं मैंगो स्मूथी. बहुत सारे हमने डाले मैंगोज और ये ऊपर की तरफ उछल रहा है. अभी हो गया बहुत